तो हेलो यार, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो तुम सब लोग? जैसा कि तुम सब लोगों को पता है कि लास्ट टाइम हमने इधर ही गेम एंड की थी, हमारी डिलीवरी आनी थी। तो आगे मैंने देखा वो नहीं आई, तो देखते हैं क्यों नहीं आई। वी फेल टू डिलीवरी टू यू टुडे बिकॉज दे वर। जगह ही नहीं है यार हमारे बाहर, बेंच जगह नहीं है हमारे पास। और भी आई हैं, जगह है नहीं तो आगे से और दे ही जा रहे हैं। सबकी रिजेक्ट करते हैं, जगह खाली हो जाएगी। अभी ये पड़ा हुआ है एक, इसके अंदर लगेगा सीपीयू। हमारे पास सीपीयू नहीं है, हम किधर से लगाएं? ये पड़ा इसके अंदर, पता नहीं क्या मसला है, ये भी देखते हैं। कैनन इधर भी सीपीयू लगना हमारे पास है नहीं, हम किधर अपनी बूढ़ से निकाल के दें? अब चूतिया गेम है, इधर जगह भी नहीं है। तो ये छोटे मोटे मसले वाले उठा के तो उनको सही कर देते हैं। तो बस उनकी जगह फिर और आएंगे या उनकी जगह कोई और चीज़ आएगी। इसको उठा लेते हैं, इसको फेंक देते हैं, क्योंकि इसका मसला थोड़ा इसका ज़्यादा। सीपीयू हम किधर से लेके आए? हमारे पास तो है ही नहीं। ये किधर रखूँ अब मैं? इसकी भी जगह नहीं है यार। इसको किधर रखूँ? या इधर इधर इधर। बस इसको जल्दी जल्दी सही करते हैं। रैम डालनी है इसके अंदर, 16 GB की रैम डालनी है। बूट ओएस, बस रैम देख के हमारे पास पड़ी होगी। यार ये बहुत मसला है इधर। चल दफ़ा आ जा। 8 की पहले पड़ी हुई है, वो हमारी हो गई है। 16 की इसको डाल देते हैं। 8 8, ये 16 की पड़ी। काफ़ी गंदा भी हुआ, पर हमें पैसे नहीं मिले साफ़ करने के, तो हम क्यों करें? लन पे चढ़े। यहाँ होता है ना, इधर इसने लिखा हो ना कि साफ़ करके दो फिर हम पैसे देंगे, तो पैसे ही नहीं, इसने इधर लिखा ही नहीं, तो हम क्यों दें साफ़ करके? जल्दी से भाई देख लो, केबलें लगा दी हैं, बस इसको ऑन करते हैं। चल गया बस। ओए क्या बात है, क्या बात है। बम पीसी है, बम। तो बस जल्दी जल्दी इसका कवर लगाते हैं और इसको रख के आते हैं। इसके पैसे मिलेंगे, उससे बिल भी जमा करवाना भी बिजली का। इसको कोई और देखते हैं, छोटा मसला हो। इसका भी सीपीयू डालना, इसका ग्राफिक कार्ड डालना। ग्राफिक कार्ड भी मेरे पास नहीं भरा। ये वायरस रिमूव करने इसके। आवाज़ क्यों नहीं आ रही इसकी यार? मुझे आवाज़ बंद की है। म्यूज़िक रहने देते हैं बंद ही, ये ज़रूरी है। ओके ओके, यूँ बजो, यूँ बजो। वायरस, इसके अंदर वायरस आ गया, और वो वैसे छोटी छोटी रैम डाली है इसने। तो वायरस यूएसबी के अंदर हमारे ऐप है, उधर से हम वायरस काट देते हैं इसका। इधर ला के हमारी यूएसबी केबल लगा के ऑन करते हैं इसको। वायरस का मतलब होता है कीड़ा, इसके अंदर कीड़ा आ गया, कीड़ा निकालना है हमें। तो जी ये हो गया। ऐप हमारे पास पड़ी हुई है इधर, वो कर देते हैं, यहाँ पे खुद निकालता रहेगा कीड़ा। वायरस स्कैनर, पूरी गेम बनाई हुई है यार, सारा कुछ ही डाला है इन्होंने। VPN कर दें इसके कंप्यूटर में। वायरस स्कैनर इंस्टॉलिंग हो रही, रीस्टार्ट। यस, ये रीस्टार्ट हो रहा है। इतनी देर हम देखते हैं बाहर जाके, अगर कोई PC लेवल का पड़ा हुआ कोई। इसने बनाई है, ये चूतिए ने गेम बनाई है। अच्छी गेम है यार, सारा कुछ ही है, मतलब कि अपनी मर्जी से सब कुछ कर सकते हो। अगर तुम्हारे अंदर कीड़ा, कंप्यूटर खोल खोल के देखने का के अंदर क्या होता है, सारा स्कैन कर देते हैं इसको। स्कैनिंग फाइल्स, इतनी ज़्यादा फाइल है, मुझे तो कुछ नज़र ही नहीं आ रहा इधर। क्लीन, कंप्यूटर प्रोटेक्ट हो गया, शट डाउन कर देते हैं इसको। ये देखो, ये भी सही हो गया। बस इसका कवर डालते हैं जल्दी जल्दी। इसको भी रख के आते, 2 हो गए सही।
वही ले आते हैं जो पहले वो पड़ा, डस्ट साफ़ करनी है उसकी। और थोड़ी सी जगह इधर खाली होती है तो फिर वो मंगवाते हैं, डिलीवरी करवाते हैं इधर बच्चे की, कीड़े उसके अंदर से भी निकालने। फिर ग्राफिक कार्ड मंगवा लेते हैं थोड़े से, थोड़ी सी रैम मंगवा लेते हैं 16 की बहुत आजकल भीड़ आ रही है रैम से। ये देखा इसकी कौन सी है, इसने भी ये देखो 8 की रैम जो पहले निकाली है 8 की, वो इधर डाल देते हैं। दिस इज बिजनेस। नहीं हो रहा, होगा। ग्राफिक कार्ड भी मंगवाने हैं। मेरा चूतू सा कंप्यूटर भी है इधर, एक ये पड़ा इधर साइड पे, ये इसके नीचे पड़ा, ये देखो फुल चूतू कंप्यूटर है, फुल चूतू। ये भी मैंने कोई बड़ा सा कोई गेमिंग पीसी बनवाना मैंने। वैसे भी यही भी अच्छी रहती हैं, ये बड़ी अच्छी रहती है, छोटी मसला हो जाता है फिर बोर्ड फुल कर देता वो। ये भी हो गया पीसी कैनेट बूट ओएस, केबल्स लगा के बस जल्दी जल्दी चेक करें इसको और फिर मैसेज कर दें इसके बॉस को कि आके चूक लो इसको। कर दिया, नहीं हुआ। जिसने गेम बनवाई है सही कुत्ती का बचा है वो, इतने हैवी पीसी डालेगा बंदे का अंदर से दिल तरस जाता है कि बंदे के पास भी हो इस तरह का। ये रखते हैं इसके ऊपर। बाहर के मुल्क की गेम है वो, मैच साफ़ करने के लिए भी दुकान पे छोड़ के जाते हैं। ये देख लेते हैं, 3 से ही कर लिए हमने अभी 3 से ही कर लिए, तो वो पहले ऑर्डर उनका कहते हैं कि हो गया सही, ले लो आके। हाँ जी भाई जी, किधर गया पता क्या है, 1 मिनट। जगह खाली हो तो कहिए, मैं कहता हूँ ज़्यादा करके ना, क्या पता कि नेक्स्ट डे हम करें तो वो फिर डिलीवरी ना आए। जल्दी से इसको, ये देखो कितना गंदा, तो इसने नहीं कहा साफ़ करो। ये होती है अच्छी मर्दों वाली बात कि हम खुद कर लेंगे। रिमूव वायरस इसी डेट पे देना। सूखे मसले हैं यार इसके भी, वायरस निकालना इसका भी बस वायरस स्कैनर करके, ये तो खुद नहीं कर सकता। ये यूएसबी ले जा मेरी, क्या हो गया। ये सही बनाया ना, जिधर मर्जी लगाओ। ये देखो फुल असली वाली फीलिंग आती है। ये देखो बटन नज़र भी नहीं आ रहा किधर छुपा हुआ है। साफ़ कर देते हैं यार, गरीब वाम है, साफ़ कर देते हैं। लन पे चढ़ो, हमने नहीं करना। वायरस स्कैनर का वॉल भी चेक करो भाई। इधर से परमिशन नहीं है, लॉग लगाया हुआ मैंने, क्या तेरी रिमूव ऐड यूएसबी लिखाते हैं, इंस्टॉल यूएसबी। ये देखा आ गया, इंस्टॉल नहीं हो रहा। यही ज़्यादा मसला होता है यार, रैम चेंज करनी होती है या वायरस निकालना होता है। ये देखो पंखा कितनी आहिस्ता जा रहा है इसका, मिर्गी पड़ी है इसका। कोई बंदा कोई गाना शाना ही कर देता है, इन्होंने वो किया ही नहीं हुआ। ये देखो मिशन ही दे रहे। बस हो गया इसका भी, इसको भी पकड़ते हैं, पीसी कार्ड लगाते हैं, इसका कवर इसको भी रखते हैं, फिर देखते हैं डिलीवरी करवाते हैं, क्या पता हो जाए आज ही। डॉक्टर ने तो परसों का क्या, देखो आज ही हो जाए, क्या पता। सबसे गंदी मुझे इस गेम में यही चीज़ लगी है कि नट बंद करने पड़ते हैं। ऑटो आती है वो महंगी बड़ी आती है। ये देखो सेम हो गए दोनों भाई बहन। या ठोकी पता नहीं क्या है, ठोका ठाकी होना है। ये इधर से डिलीवरी मंगवाते हैं हम अपनी, कल का कहा था उसने। ये देखा कितनी सारी चीज़ें मैंने ये सारी मंगवा ली हैं। बाय नाउ आज ही चाहिए, $5000 की चीज़ें मंगवा ली हैं। इसकी 2 डेट को इसको देना था, 2 तारीख को। मुझे तो लग रहा है डेट ओवर हो गई इसलिए नहीं आया। देखते हैं इधर जाके, इधर ही लगा था। 2 को लेना था, आज क्या डेट हो गई है।
भाई आज तो 21 हो गई है, इसने किधर आना है, मतलब कि मेरा ही हो गया। क्या बात है, तरक्की भाई, फुल तरक्की। इसका ग्राफिक कार्ड डालना मुझे नहीं लग रहा मेरे पास पड़ा है, पहले भी इसके अंदर है एक, वो निकाल लेते हैं। बाकी देखो मुझे नहीं लगता मेरे पास पड़ा, वो बड़ा हैवी इसने CPU लगाया हुआ। 9 9 10 50 ये वही है ना, मुझे नहीं लगता। क्वालिटी कोई हैवी है, उसने नहीं लेना, ही नया ही चाहिए उसको। जी भाई ठीक है, हो गया यार, हो गया ठीक है भाई, यही ले लिया इसने। कलर पसंद आ गया, मैंने बोला ना कलर पसंद आ जाना भाई को। इस तरह के होते हैं प्रो प्लेयर, इस तरह के होते हैं कि भाई काम निकाल लेते हैं अपना। इसकी बूंद के अंदर लगानी है अब, कितनी प्यारी बूंद है इसकी, मुझे बहुत मज़ा आएगा। हाय, ऑटो टूल एक मिल रहा है उधर, ऑटो है वो, पर वो खर्चा बहुत है उसका, महंगी बहुत दे रहे हैं वो। इसको भी उठाते हैं, इसको भी ढक के आते हैं। इसका भी CPU डालना, CPU तो हमारे पास सब पड़े हुए हैं भाई साहब, CPU मिल गया मुझे तो। ये तो नहीं है, मैंने पहले भी मैंने ये देखो, इधर आओ, ये देखो, मुझे तो अपग्रेड रिक्वायरमेंट्स, मुझे तो ये था कि मेरे पास नहीं पड़े, इसीलिए मैंने ये देखो कितने ज़्यादा ऑर्डर कर दिए हैं। ये देखो, ये नज़र आ रहा है, ये देखो कितने ज़्यादा ग्राफिक कार्ड, ये देखो कितने ज़्यादा मैंने कर दिए, सारे क्रॉस करने पड़ने हैं मुझे, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह पड़े हुए हैं। एक मंगवा लेते हैं, ग्रीन हमारे पास ख़त्म हो गया था। केस ना कोई देखे, कोई हैवी सा केस भी मैंने यार कंप्यूटर बनवाना नया, खुद ही बनवाना, मैंने खुद ही बनाना है। हैवी सा केस कोई है, कोई हैवी सा केस कौन सा भी है, मेरे ख्याल से तो ये सही है। ये चेक करो, मंगवा ले, $300 का एक ये मंगवा लेते हैं। पीछे आके एक CPU तो हो गया, ये कवर हो गया हमारा। इसके बाद प्रोसेसर कौन सा लगाना है, सबसे हैवी मैंने गेमिंग बनाना है। 200 ये 250 की भी है, 250 की है मेरे ख्याल से सबसे ऊपर, ये 250 की है। तो एक हम ये मंगवा लेते हैं, CPU कूलर। ये भी सबसे सही कौन सा है, ये 60 वाला सबसे सही ये है, तो $60 का ये भी मंगवा लेते हैं। मदरबोर्ड वो देखना पड़ना हमें, वो कौन सा है, उसी हिसाब से लगेगा केस, ये बाद में देखते हैं। मेमोरी तुम लोगों को तो पता ही है भाई, अमीर लोग हैं, हमने 16 से कम किधर जाना है। 2 16 की डाल लेते हैं, 36 16 कितना होता है पता नहीं कितना होता है, 2 16 की डाल लेते हैं। ग्राफिक कार्ड जैसा कि तुम सब लोगों को पता ही है कि ये देखो कितना का, ये $500 का एक ये मंगवा लेते हैं। फुल भाई बुला PC बनवाना है कि टटे शार्ट हो जाए, जो भी बंदा देखे उसके। 120 GB, जाओ काम करो जाके। TB में चाहिए, TB में 3000 GB, 500 GB, मेरे ख्याल से तो यही बेस्ट है, 3000 या फिर 4 TB। ये ज़्यादा हो जाएगी ना, 4 TB कर लेते हैं। 4 TB $130 की है। ये भी पावर सप्लाई, ये भी PC के हिसाब से ही होगी, तो जाहिर सी बात है PC सबसे महंगा है, तो ये भी सबसे महंगी लगेगी ना, समझा करो। महंगी चीज़ है तो वो महंगी में वो लगेगी। ये भी आ गई केबल फिर बाद में ये होगा, एक बार केस आ जाए ना उसी हिसाब से फिर होता है। केस कर लिया, केसिंग फैंस, जाहिर सी बात है भाई स्टाइलिश लगवाने हैं, पर स्टाइलिश मुझे लगता है लो है, इसीलिए $13 के वो दे रहे हैं। 28 वाले मेरे ख्याल से सही होंगे, 28 वाले ही मंगवा लेते हैं, कि 3-4 आते हैं अंदर से। ये बता रहा था तुम्हें ऑटो टूल कनेक्ट, ये ऑटो हो जाएगा बड़ी। ये देखो कितने का है, प्याज हो गए हैं हमारे पास, डिलीवरी हमारी। वो कह रहे हैं कि जगह नहीं है, जैसी जगह खाली होती है हम छोड़ जाते हैं। बाय नो कर दिया, ये सुबह आ जाएगा अगर जगह खाली हुई तो। बस यार यही थी आज की वीडियो, इधर मैं वीडियो को एंड कर रहा हूँ। पहला भी सामान नहीं आया, नहीं तो हमने ये सारे बता देने थे। अब हमने कर दी कि कल हम अपना भी PC बनवाएंगे, तो अपनी जब भी वीडियो अपलोड की हम अपना भी PC बनाएंगे।
रिकॉर्डिंग के भी सही करके देगी। तब तक के लिए This is the बाय। future. Evolution.